Hello and welcome to the Scholar IAS, your one-stop solution for the UPSC and State Civil Services exams. I am Shekhar Chaudhary, your faculty for the UPSC and State Civil Services Current Affairs, and in today's lecture, we will be discussing the geography and environment part of the current affairs. So let's start our lecture. In today's lecture, we will be discussing the European heat and drought losses tripled in 50 years. So this was in the environment section of the Hindu newspaper. As per the United Nations Food and Agriculture Organization, FAO, which has its headquarters in Rome, food system and agriculture sector is the most vulnerable sector to the climate change. So directly the climate change has the four bearings, the effect on the agriculture, weather extremities such as drought, heat waves, floods, and very extreme cold snaps are causing loss of the crop productivity across the Europe. Since 2015, where there was a big climate deal, the world has experienced five hottest year on the record. So the warmness of the environment is on the rise. 2018 was heat waves alone caused 8% grain loss. So there was 8% less productivity across the Europe, and Europe is a big area and it has lot of agriculture, and there are different areas in Europe which cater to different needs. Particularly you will have Mediterranean part which is famous for wines, for grapes and fruits and various type of vegetables, and then there is the plains of Hungary and the Romania, the eastern part. This leads to severe shortage in fodder and also food, and eventually if there is fodder shortage, the milk and dairy products prices would rise. Also, almost 50 years, over the 50 years, the loss of crops due to drought and heat waves have tripled. Okay, so due to global warming, not only the frequency of the wheat weather extremities has increased, but also their intensity. So earlier, if the extreme weather condition were happening in 5-6 years, now they happen in 2-3 years. And if the intensity was that from normal, the deviation was 5-6%. This is approximately I am telling you, just to explain you. अब ये ज़्यादा हो गया, इसकी तीव्रता भी ज़्यादा बढ़ गई है और इसकी फ्रीक्वेंसी भी जल्दी जल्दी होने लगा है. और ड्रॉट इज डोमिनेटिंग इन वेदर एडवर्सरी, जो सूखा पड़ रहा है और जो एक अकाल की जो घटनाएं हैं वो ज़्यादा हो रही हैं. सीवियर एंड फ्रीक्वेंट ड्रॉट हैव लॉन्ग लास्टिंग सोशियो इकोनॉमिक भी होता है इसका प्रभाव, और एनवायरमेंटल भी होता है. और सोशियो इकोनॉमिक क्यों होता है कि जो पूरी फूड चेन है वो डिस्टर्ब होती है, सप्लाई चेन डिस्टर्ब होती है, तो उससे इकोनॉमी में जो उसके घटक हैं जो इनसे जुड़े हुए हैं, जैसे सप्लायर्स हैं, होलसेलर्स हैं, प्रोडक्टिविटी जो असली में फार्मर्स कर रहे हैं, या फिर इन बिटवीन जो वैल्यू एडिशन कर रहे हैं, वो क्या होता है, इससे प्रभावित होते हैं. या कोई भी एक्सपोर्ट का या इम्पोर्ट की कोई चीज़ है. सो सीरियल्स ऑक्यूपाई मोर देन 65% ऑफ यूरोप कल्टिवेशन, एंड इट इज़ यूज इन एनिमल फीड, इज़ द मोस्ट इफेक्टिव क्रॉप. तो जितने भी सीरियल्स हैं, अनाज हैं जैसे गेहूं है, धान है, मक्का है, बाजरा है, ठीक है, ये जो है, इसके अलावा जो भी दलहन की फसलें हैं और आपकी जो भी जैसे यूरोप में पर्टिकुलरली मक्का जो है वो मेज इज यूज्ड फॉर द कल्टीवेशन, फॉर द फीडिंग ऑफ एनिमल्स आल्सो, एनिमल्स की फीडिंग के लिए भी यूज होता है ये, ठीक है. ऐसे ही आपको पता है कि यूएस में भी होता है, तो वहाँ पर बीफ इंडस्ट्री भी है, उनको मोटा करने के लिए, ज़्यादा मीट लेने के लिए यूज होता है. ओके, दीज इफेक्ट्स ऑन वेदर on European food production will have severe consequences on global food supply chain or food prices mein, kyunki whole world is linked now. aap dekhenge ki jaise avocado hai yahan ka fruit nahi hai, south america ka fruit hai par yahan par milta hai. isi tarah aap dekhenge broccoli hai, theek hai, broccoli hai
तो ये आपको बहुत देखने को मिलेगी भारतीय मार्केट में, अब होने लगी है, या फिर आपकी अब इंडिया में भी हो रही हैं ये चीज़ें, या फिर और भी कई तरीके के अनाज हैं जो कि पर्टिकुलरली इंडिया में जो समृद्ध तबका है वो खाता है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि पूरा का पूरा जो सप्लाई चेन नेटवर्क है, अगर एक जगह डिस्ट्रप्शन होता है तो उसके आफ्टर इफेक्ट्स हर जगह पड़ेंगे। द क्लाइमेट चेंज अफेक्ट एग्रीकल्चर इन मेनी डिफरेंट वेज दैट इंक्लूडिंग, अगर टेम्परेचर बढ़ जाए तो एग्रीकल्चर क्या होता है, अप होगा या डाउन होगा। प्रेसिपिटेशन, पर्टिकुलरली रेन्स, प्रेसिपिटेशन में रेन स्नो या फिर आपके हेल्स भी, ओले भी आते हैं, परंतु हम रेन्स की ज़्यादा बात करते हैं क्योंकि सामान्य रूप से इट इज़ मोर ऑफ अ रेन, दैट इज हाउ द एग्रीकल्चर एरिया रिसीव्स द वाटर फ्रॉम। एंड वेदर और एक्सट्रीम क्लाइमेट्स, चाहे वो वेरी इंटेंसिव साइक्लोन्स हों या फिर जिसे बोल सकते हैं कि रेन्स हों या फिर आपको ड्राई कंडीशंस हो, ये सब जो एक्सट्रीम क्लाइमेट की सिचुएशन है वो प्रभावित, इससे प्रभावित हो रहा है। दिस फर्दर इन्फ्लुएंसेस द वाटर अवेलेबिलिटी फॉर एग्रीकल्चर प्रोसेस, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स, ट्रांसपोर्टेशन और स्टोरेज पे भी प्रभाव पड़ता है। हाउएवर इट ऑल्सो एक्सपेक्टेड दैट द इंक्रीजिंग टेम्परेचर विल इंक्रीज प्रोस्पेक्ट्स ऑफ बेटर क्रॉप्स इन नॉर्दर्न यूरोप वाइल वर्सन इट इन सदर्न। तो अगर आप एक तरीके से यूरोप को ऐसे करके देखें, ये वेस्टर्न यूरोप है, ये नॉर्दर्न यूरोप है, ये ईस्टर्न यूरोप, ये सदर्न यूरोप है, तो यहाँ पर तो गर्मी बढ़ेगी क्योंकि यहाँ मेडिटेरेनियन सी है, भूमध्य सागर है, परंतु जो ये वाला यूरोप है या फिर नॉर्वे और डेनमार्क, स्वीडन, फिनलैंड, ये जो एरिया है वहाँ पर प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी क्योंकि यहाँ पर क्या है, बहुत ज़्यादा कोल्ड पड़ता है, तो यहाँ तो प्रोडक्टिविटी अच्छी होगी, पर यहाँ पर प्रोडक्टिविटी डाउन हो जाएगी क्योंकि यहाँ इटली, फ्रांस, ग्रीस, ये जो एरिया हैं, स्पेन, पोर्चुगल वेस्ट में पड़ते हैं, यहाँ पर दिक्कत आने वाली है। सो बिकॉज ऑफ फेवरेबल क्लाइमेट कंडीशन, टेक्निकल स्किल्स इन द सेक्टर एंड क्वालिटी ऑफ प्रोडक्शन, द ईयू इज़ वन ऑफ द वर्ल्ड लीडिंग प्रोड्यूसर्स। तो ईयू क्या है, लीडिंग प्रोड्यूसर है, क्यों, क्योंकि यहाँ पर इंटेंसिव खेती होती है, इंटेंसिव खेती है, और वो भी कैसी है, कमर्शलाइज्ड है और लार्ज स्केल पे होती है, हमारी तरह नहीं है, छोटा नहीं है होता, वहाँ पर एक फार्म होगा आपका 10,000 एकर्स में हो सकता है एक फार्म, हमारे यहाँ तो 2 हेक्टेयर के आसपास क्या है, एवरेज लैंड होल्डिंग है, वहाँ पर बहुत बड़ी लैंड होल्डिंग है, साथ में वहाँ पर गवर्नमेंट क्या करती है, हेल्प करती है, गवर्नमेंट सपोर्ट करती है, हमारे यहाँ इतनी ज़्यादा गवर्नमेंट की सपोर्ट नहीं है, बशर्ते हम कहें कि किसानों को फ्री में बहुत चीज़ें मिल जाती हैं, पर वो कुछ नहीं है जितना यूरोपियन किसानों को मिलता है। द एग्रीकल्चर इज अ इम्पॉर्टेंट कंट्रीब्यूटर ऑफ द पॉल्यूशन एंड ग्रीन हाउस इफेक्ट्स एंड एयर पोल्यूटेंट्स, ये भी आपको ध्यान में रखना है कि एग्रीकल्चर ऐसा बेनेवलेंट सेक्टर नहीं है, यहाँ से पर्टिकुलरली पैडी के फील्ड से, मार्शी पैडी फील्ड से आपकी मीथेन निकलती है, ठीक है, और जो एग्रीकल्चर रेजिड्यू है वो ऐड करता है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड को बर्न करने में, या कैसे भी उसको अगर जलाएंगे, बहुत सारी फर्टिलाइजर्स यूज़ होती हैं और पेस्टिसाइड्स यूज हो रहे हैं। द सेक्टर अकाउंट्स फॉर अराउंड 10% ऑफ द ऑल द वेरियस ग्रीन हाउस गैसेज इन द यूरोपियन यूनियन, नॉन CO2 एमिशन, मीथेन और एंटरिक फर्मेंटेशन मेक लार्जेस्ट शेयर, तो यहाँ पर फर्मेंटेशन होता रहता है, और इसके अलावा ग्रीन हाउस जो इफेक्ट है, ग्रीन हाउस गैसेस, ये लार्जली इससे कंट्रीब्यूट होती हैं, ये मैंने आपको बता दिया मीथेन के उसमें भी, तो ये ध्यान रखिएगा। द यूरोपियन मेंबर स्टेट्स हैव डिफाइंड एग्रीकल्चर सेक्टर एज ए प्रायोरिटी एरिया है, प्रायोरिटी सेक्टर जैसे इंडिया में है, और नेशनल और इंटरनेशनल एडेप्शन प्लान स्ट्रेटजीज क्लाइमेट चेंज को लेके, द यूरोपियन सेक्टर इज हाईली रेगुलेटेड बाई EU पॉलिसीज, इन पर्टिकुलर अबाउट कॉमन एग्रीकल्चर पॉलिसीज, और EU ने अडेप्ट किया है कि 2013 में एंड इवेल्युएटेड दैम इन 2018, तो EU लेवल ड्रिवन अडेप्शन है, ये एक कॉमन पॉलिसीज हैं, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। तो क्लाइमेट चेंज इज इंक्लूडेड एज वन ऑफ द स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव ऑफ करेंट कॉमन एग्रीकल्चर पॉलिसी CAP, प्रमोटिंग द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ टेक्निकल मेजर्स फॉर बोथ मिटिगेशन एंड एडेप्शन एट फार्म लेवल। तो पूरे यूरोप में एक अगर क्लाइमेट चेंज है तो वो डेवलपिंग कंट्रीज के की तरह नहीं है कि लेड बैक एटीट्यूड हो या ड्यू टू रिसोर्सेज क्रंच वहां पर काम ना हो रहा हो, इसके लिए काम भी हो रहा है। तो आप ड्रॉट इम्पैक्ट और ड्रॉट इम्पैक्ट एरिया में इंटेंसिटी देखिए, आप देखेंगे वेस्टर्न यूरोप ज्यादा प्रभावित है, वेस्टर्न और सदर्न यूरोप, साउथ
और वेस्ट यूरोप ज़्यादा प्रभावित है। आप नॉर्थ और ईस्ट की तरफ जाएंगे, नॉर्थ तो बहुत ही कम प्रभावित है, ठीक है, स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड, ये तो बहुत ही कम प्रभावित है, इंग्लैंड भी कम प्रभावित है, और ये जो एस्टोनिया और पोलैंड का नॉर्थ इलाका है ये थोड़ा कम प्रभावित है, डेनमार्क कम प्रभावित है, पर ये जो एरिए हैं, ये इटली हो गया, ये इधर फ्रांस हो गया, ये पोर्चुगल हो गया, ये स्पेन हो गया, ये सब बहुत प्रभावित हैं। और यहाँ पर इम्पैक्ट एरिया देखेंगे तो ये बहुत प्रभावित एरिया है, और ये सदर्न यूरोप अगेन काफ़ी प्रभावित एरिया है। तो ड्राउट इम्पैक्ट इंसेंटिटी और एरिया अंडर ड्राउट, तो देखिए 2000 से 2016 तक का देखिए, तो यहाँ पर एरिया ऑफ लो प्रोडक्टिविटी किलोमीटर स्क्वायर में, ठीक है, तो यहाँ पर लो प्रोडक्टिविटी हो रही है, ये देख सकते हैं, और मिनिमम वेजिटेशन प्रोडक्टिविटी ये यहाँ पर ये देख रहे हैं बहुत कम, जहाँ पर गर्मियाँ हो रही हैं वहाँ पर प्रोडक्टिविटी का ह्रास हो रहा है, कम हो रही है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, सदर्न और साउथ वेस्टर्न यूरोप ज़्यादा प्रभावित है। ओके, अब दूसरा आर्टिकल जो एनवायरनमेंट सेक्शन में था वो क्लाइमेट चेंज श्रिंक्स मरीन लाइफ रिचनेस नियर इक्वेटर। रिचनेस का मतलब ये भी है कि बायोडायवर्सिटी कम हो रही है, बायोडायवर्सिटी कम हो रही है कहाँ पर, इक्वेटर के पास। ये 0 डिग्री है, ये 23 डिग्री है, और ये 23 डिग्री है, तो ये कैंसर और ये कैप्रिकॉन और ये इक्वेटर 0 डिग्री, ठीक है। तो ओवर फिशिंग, पॉल्यूशन, इंक्रीजिंग टेम्परेचर, यहाँ पर भी टेम्परेचर का खेल है, मरीन लाइफ को डिस्टर्ब कर रहा है, कहाँ पर, इक्वेटर के आसपास, नियर इक्वेटर, तो इक्वेटर के आसपास ये प्रभावित कर रहा है। अब यहाँ पर अफ्रीका भी जाता है, इंडिया यहाँ पर है, इंडिया के नीचे से ही इक्वेटर जाता है, साउथ अमेरिका में से जा रहा है, तो काफ़ी बड़ी आबादी भी इक्वेटर के पास रहती है। हाउएवर चेंजेस ड्यू टू क्लाइमेट चेंज आर नॉट ड्रामेटिक इन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, आर मोर ड्रामेटिक, सॉरी मोर, यहाँ पर बहुत ज़्यादा ड्रामेटिक हैं, क्योंकि ज़्यादातर आबादी और ज़्यादातर लैंड मास कहाँ पर है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ही है, ज़्यादातर लैंडमार्क लैंड जो है नॉर्दर्न एरिया में ही है, पॉपुलेशन भी नॉर्दर्न एरिया में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ही रहती है, और ये फास्टर भी हो रहा है, क्योंकि लैंड क्या होता है, जल्दी गर्म हो जाता है एज़ कम्पेयर टू वाटर, तो सदर्न में तो ज़्यादा वाटर है, ठीक है, ज़्यादा वाटर है, ये कम इसमें गर्मी का प्रभाव पड़ रहा है। ड्यूरिंग लास्ट 40 ईयर्स, मतलब 2040 तक, 1970 से 2010 तक सी टेम्परेचर क्या हुआ, राइज हो गया इक्वेटर में 0.2 डिग्री। अब ये 0.2 डिग्री तो हमें लगेगा 0.2 डिग्री ये तो बहुत कम है, पर एनवायरनमेंट के लिए ये बहुत ज़्यादा है, स्पीशीज़ के लिए ये बहुत ज़्यादा है, उनका 0.1 भी चेंज क्या होता है, मैग्नीट्यूड में बहुत ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि उनकी लाइफ बहुत ज़्यादा पानी में ही रहने वाली है उसमें। ड्यू टू इंक्रीज इन टेम्परेचर टोटल नंबर ऑफ ओपन वाटर स्पीशीज डिक्लाइन हुई हैं, जो स्वच्छंद करती थी खुले पानी में वो डिक्लाइन हो गई है, और टेम्परेचर राइज और स्पीशीज डिक्लाइन में बहुत स्ट्रॉन्ग रिलेशन है, डायरेक्टली जैसे ही टेम्परेचर इंक्रीज होगा स्पीशीज वहाँ से या तो माइग्रेट करेंगी या फिर मर जाएंगी, या फिर वो कॉम्पिटिशन नहीं झेल पाएंगी अपनी कुछ ऐसी स्पीशीज से जो कि उनसे ज़्यादा स्टर्डी हैं। ओके, टू इंक्रीज इन टेम्परेचर ऑल्सो लेड टू माइग्रेशन ऑफ सब स्पीशीज टू कूलर एरिया। तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर अगर 0 डिग्री है और यहाँ पर 23, 23.5 है और यहाँ पर 23.5 है, तो यहाँ पर अगर ज़्यादा गर्मी पड़ेगी तो ये ऊपर को जाएंगी या यहाँ से नीचे को जाएंगी, ऊपर नीचे का मतलब है यहाँ पर नॉर्थ और यहाँ पर साउथ, ज्योग्राफिकल टर्म में इसे नॉर्थ और साउथ कहेंगे, तो ये माइग्रेट करेंगी, क्योंकि यहाँ पर यहाँ की अपेक्षा कम सनलाइट पड़ती है और यहाँ पर कम गर्मी होती है, ठीक है, ऊपर को जैसे ही नॉर्थ में जाएंगे तो यहाँ, और साथ में जो हमारे वाटर बजट, हीट बजट होता है ओशियंस का, वो भी काम करता है, तो यहाँ पर कोल्ड और वार्म करंट्स भी होते हैं वो भी, और ये इनकी रेंज बढ़ जाती है, ये फिर ज़्यादा ऊपर तक माइग्रेट करने लगती हैं, नीचे तक माइग्रेट करने लगती हैं, तो इससे क्या होता है, तो द बिग क्वेश्चन, विल कोरल रीव्स एज इकोसिस्टम एंड कोरल्स एज स्पीशीज बी एबल टू मूव नॉर्थ एंड साउथ। अब कोरल तो नहीं जा सकती, मछलियाँ तो भाग गई, पर पूरा का पूरा जो मरीन लाइफ है वो नहीं जा सकती, क्योंकि कोरल रीव भी वहाँ मरीन लाइफ है। अब देखिए कोरल क्या होता है, द माइग्रेशन ऑफ फ्लीट्स ऑफ फिश एंड अदर स्विमर्स शिफ्ट रैपिडली टू टेम्परेचर जहाँ पर कम होगा वुड कॉज डिवास्टेटिंग इफेक्ट ऑन कोरल इकोसिस्टम। ये जो कोरल इकोसिस्टम है इस पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ेगा, अलॉन्ग विद एनी फिशिंग एंड टूरिज्म इंडस्ट्री। यहाँ पर फिशिंग और टूरिज्म इंडस्ट्री जो थी वहाँ पर, तो बहुत लोगों को फिशिंग करने का शौक होता है, फिशीज ही भाग जाएंगी यहाँ से, तो यहाँ पर टूरिस्ट कम आएंगे फिर। और कोरल्स क्या होती हैं, इनवर्टिब्रेट होती हैं, बोनलेस एनिमल्स होते हैं, लार्ज ग्रुप, कलरफुल होते हैं, फैसिनेटिंग होते हैं, आपने देखा भी होगा कोई भी अगर समुद्र में डाइव करता है तो ये दिखते रहते हैं। नाइटेरिया,
एनिमल्स होते हैं, इन्हें नाइडीरिया बोलते हैं, ठीक है। द टाइनी इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म दैट मेकअप लार्ज कोरल कॉलोनीज आर कॉल्ड कोरल पॉलिप्स। तो कोरल पॉलिप्स बोला जाता है इन्हें, टाइनी इंडिविजुअल को, इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म को। तो कोरल रीफ्स आर क्रिएटेड बाय मिलियंस ऑफ टाइनी पॉलिप्स। तो बहुत सारे स्ट्रक्चर होते हैं ये, बहुत सारी जंतु हैं और ये एक जगह इकट्ठे होते रहते हैं, मरते रहते हैं, इनके जो स्केलेटन्स होते हैं वो जमते रहते हैं और इससे कोरल रीफ बन जाती है, जैसे ग्रेट बैरियर रीफ, ग्रेट बैरियर रीफ। फाइन, ये कहाँ पर है ग्रेट बैरियर रीफ? ये ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के आपको ईस्टर्न एंड पे मिलेगी ऑस्ट्रेलिया के, ठीक है, वेस्टर्न एंड ऑस्ट्रेलिया के इंडिया के नज़दीक है, ईस्टर्न एंड फार ऑफ है। द क्यूबन कोरल्स आर लेस स्ट्रेस ड्यू टू कोस्टल डेवलपमेंट एंड पॉल्यूशन कंपेयर टू कोरल एल्सवेयर। क्यूबा में ये कम है और मोर रेजिलियंट भी है, क्योंकि क्यूबा ने क्या किया है, इन्होंने नर्सरी भी बनाई है, ठीक है, और रीपॉपुलेशन का काम किया है, रीपॉपुलेशन दोबारा से इनको उगाने का काम किया है, और कोस्टल मैंग्रोव्स भी हैं, जैसे हमारे यहाँ सुंदरबन में जो सुंदरी नाम का वृक्ष है वो मैंग्रोव है। इसी के साथ आपका जो वेस्टर्न कोस्ट है इंडिया का, उस पर भी मैंग्रोव्स हैं, आपका गुजरात में मैंग्रोव्स हैं, मुंबई के आसपास मैंग्रोव्स हैं, और ये क्या काम करते हैं कि शेल्टर देते हैं और फिश की नर्सरीज को बढ़ावा देते हैं, और जो बहुत ज़्यादा तेज हवाएं आती हैं उनको डिस्ट्रॉय करने से रोकते हैं, इवन सुनामीज को भी ये कम कर सकते हैं इनके इफेक्ट को। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कोरल रीफ्स अगर देखेंगे आप दुनिया में, तो देखिए ज़्यादातर क्या है, कोस्टल रीजन्स में ही हैं, तो कोस्टल रीजन्स और आई मीन इक्वेटर के आसपास हैं। तो यहाँ पर देखिए ये 23.5, ये 23.5, ये कैंसर, ये कैप्रिकॉन और ये 0 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये जो पूरा इलाका है ये है ग्रेट बैरियर रीफ्स, ये पूरा इलाका रीफ्स का इलाका है, ये रीफ्स है, ये रीफ्स है मेडागास्कर के आसपास, यहाँ पर की ये जो यहाँ पर रेड सी का इलाका है यहाँ भी रीफ्स हैं, और ये नॉर्दर्न जो साउथ अमेरिका का पार्ट है यहाँ है, ब्राज़ील के कोस्ट पे है, और ओशनिया में भी बहुत सारे रीफ्स हैं, ठीक है। व्हाइल मोस्ट ऑफ द कोरल डाइट इज ऑप्टोन बाय ज़ूलेंथेली, दे कैन ऑल्सो फिश फॉर फूड टू। द टाइनी प्लांट्स कॉल्ड ज़ूलेंथेली लिव विद मोस्ट टाइप ऑफ कोरल प्लॉप्स, वो उसको खा लेते हैं। मैनी कोरल स्पीसीज रिप्रोड्यूस वंस और ट्वाइस अ ईयर, ये रिप्रोडक्शन करते हैं और क्या होता है एग्स और स्पर्म छोड़ देते हैं, और ये जब मिलते हैं तो क्या होता है इनका रिप्रोडक्शन होता है। व्हेन अ एग एंड स्पर्म मीट दे फॉर्म अ लार्वा नोन एज प्लैनुला, ठीक है, इससे कोरल रीफ फिर आगे जनरेट होती रहती हैं। तो अब देखिए फ्रिंजिंग बैरियर और अटॉल, तीन तरीके की कोरल रीफ है। फ्रिंजल रीफ लाई नियर एमर्जेंट लैंड, जो एमर्जेंट लैंड है उसके पास आ जाती हैं ये। बैरियर रीफ्स आर ब्रॉडर एंड लाई फार्दर अवे फ्रॉम द कोस्ट, सो कोस्ट से दूर रहती हैं ये बैरियर रीफ है, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया में है ग्रेट बैरियर रीफ, ऑस्ट्रेलियन ग्रेट बैरियर रीफ। और एटॉल ये इंपॉर्टेंट है एक कॉन्टेक्स्ट में, हो क्योंकि लक्षद्वीप में बहुत सारे लक्षद्वीप में काफ़ी सारे अटॉल्स है। अटॉल्स आर लार्ज रिंग शेप्ड रीफ्स लाइंग ऑफ कोस्ट विद अ लगून इन बिटवीन, तो लगून होता है मतलब एक झील टाइप की होती है, और ये धीरे धीरे जो अगर ऐसे बात करें हम, यहाँ पर कोरल रीफ्स हैं, यहाँ पर कोरल रीफ्स हैं और ये लगून है, ये एक झील टाइप की है, धीरे धीरे ये भरती रहती है, इसमें मरते रहते हैं पॉलिप्स और ये बढ़ती रहती है और ये फिर एक अटॉल बन जाती है, ठीक है। और बहुत सारी अटॉल मिलके आर्किपेलागो बनाते हैं जो कि लक्षद्वीप है, लक्षद्वीप का ओरिजिन ऐसे ही हुआ है। अंडमान निकोबार का ओरिजिन क्या है, उसका ओरिजिन माउंटेनियस है, टेक्टोनिक गतिविधियों से बना हुआ है। सो दिस वॉज ऑल अबाउट द टूडेज लेक्चर, आई होप यू हैव मस्ट लाइक द लेक्चर। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज़ आप हमें YouTube पे सब्सक्राइब करें, स्कॉलर IAS पे, साथ भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना, क्योंकि आपको कोई भी नया लेक्चर जल्दी से जल्दी मिल सके। इसके अलावा अगर आप ऐप के थ्रू हमारे साथ प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारी ऐप स्कॉलर IAS डाउनलोड कर सकते हैं, साथ ही www.scholars पे जाके हमारे नए और अपडेटेड मटेरियल का फ़ायदा उठाइए। सो दिस इज़ ऑल आई हैव फॉर टुडे, वी विल मीट शॉर्टली वेरी सून।